नमस्कार। इस वीडियो में हम नैट्रम सैलिसिलिकम होम्योपैथिक दवा के लाभ और उपयोग कैसे करना है उसकी चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। सिर, कान, गला, गुर्दा और जिगर पर नैट्रम सैलिसिलिकम का विशेष प्रभाव पड़ता है। यह रक्तस्राव खासकर नक्सीर में बहुत लाभ पहुंचाता है और आंतरिक कान पर अच्छा काम करती है। साथ में चक्कर, बहरापन, कानों में आवाज़ें आते रहना और इसका उपयोग कान की खराबी से आए सिर चकराने में विशेष रूप से किया जाता है। यह इन्फ्लुएंजा के बाद शिथिलता की अवस्था में अति उत्तम औषधि के रूप में काम करती है। सुस्ती, औंधाई आते रहना, बेचैनी इत्यादि में भी इस दवा से विशेष लाभ मिलता है। कुछ लक्षण की तरफ देख लेते हैं। सिर के लक्षण की तरफ देखें तो चक्कर जो सिर उठाने से अधिक होती है, सभी चीजें दाहिनी ओर घूमती मालूम पड़ती है। धीमा सिर दर्द और कौतूहल जैसे लक्षण में आप इस दवा का प्रयोग बिल्कुल कर सकते हैं, लाभ मिल जाता है। कान के लक्षण की तरफ देखें तो धीमी टनटनाहट की आवाज आना, बहरापन, धीमी टनटनाहट के साथ चक्कर आने की समस्या में नैट्रम सैलिसिलिकम दवा विशेष रूप से प्रभावकारी सिद्ध होती है। छाती के लक्षण की तरफ देखें तो कष्टदायक सांस, आवाज के साथ सांस लेना, हांफना, अनियमित नाड़ी चलना जैसे लक्षण में नैट्रम सैलिसिलिकम का प्रयोग करना चाहिए, अत्यंत लाभ मिल जाता है। त्वचा के लक्षण की तरफ देखें तो शोथ, जुलपुत्ती अर्थात अर्टिकेरिया, लाल ढेरेदार दाने, उसमें झुनझुन्ना और खोजली होने के लक्षण में इस दवा से विशेष लाभ मिलता है। अगर ऐसे लक्षण मिले तो आप नैट्रम सैलिसिलिकम 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में एक बार, ज़्यादा से ज़्यादा 2 बार जीभ पे टपकाएं। कुछ दिनों तक दवा लेने से ये समस्त लक्षण ठीक हो जाते हैं। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर 9006242658 पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। 2 दवा लेने के बीच हमेशा 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। WSI, रेक्वेग, SBL, एडिल किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।